जे चाललं आहे सरकारकडून भ्रष्टाचार संविधानाची हत्या याच्या रक्षणासाठी आम्ही जी एक लढाई करतोय त्यात बाळासाहेब आंबेडकरांशिवाय ती लढाई पूर्ण होऊ शकत नाही संविधानाचं रक्षण करणं ही फक्त आमची जबाबदारी नाही सगळ्यात जास्त जबाबदारी आंबेडकरांची आहे कारण त्यांनीच हे संविधान देशाला दिलं आहे आणि मी पूर्ण खात्रीनं सांगू शकतो कि भारतीय जनता पक्षाला प्रत्यक्ष कि अप्रत्यक्ष मदद हुई अशा प्रकार का कोाउल माननीय बाला साहब आंबेडकर उचलना नहीं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बीजेपी को मदद होगी इस प्रकार का कोई भी काम या स्टेप आम्बेडकर साहब नहीं उठाएंगे क्योंकि वो तो भी इस लड़ाई में हमारे साथ है राजनीति तो होती है चुनाव आते है जाते हैं अगर देश नहीं रहा संविधान नहीं रहा तो क्या चुनाव लड़ेंगे आज परिस्थिति यही है इसलिए अंबेडकर जी हो आ, हम सब हो हमारे विचार एक है पक्का है बोला निर्मला सीतारमण का बयान आया कांग्रेस को लेकर नाराजगी दिख रही है कल जो सूची जारी की गई थी उसके बाद कांग्रेस की ओर से कहा गया है कि वो जो लिस्ट में नाम दिए हैं उनके प्रचार नहीं करेंगे किस तरीके से लेकर ऐसा कौन बोलता है ने कहा है कि मैं कांग्रेस पार्टी की बात करता हूँ व्यक्ति की बात नहीं करता हूँ मैं कांग्रेस पार्टी एज ए होल मैं उनकी बात करता हूँ मैं किसी व्यक्ति विशेष ने कुछ टिप्पणी की उसके ऊपर बात नहीं करूँगा ये बात अगर मल्लिकार्जुन खड़गे साहब ने कही है तो उसके ऊपर मैं टिप्पणी करूँगा ये बात अगर नाना पटोली जी बाला साहेब थोराज जी ने की है या पृथ्वीराज चवहान जी ने की है तो मैं बात करूँगा बात ऐसी है कि हमारी लिस्ट आई है और सीट शेयरिंग की चर्चा लगभग पूरी हो चुकी थी अब रामटेक हमारी सीटिंग सीट है है ना आपको तो सबको मालूम है पांच बार जीत चुके हम लोगों से अब वहाँ कांग्रेस ने अपना उम्मीदवार खड़ा किया नाम घोषित किए तो हमने क्या उसके ऊपर आक्षेप लिया है ऑब्जेक्शन किया है नहीं किया है क्योंकि हमने ये तय किया था कि रामटेक आप लड़िए मुंबई की जो ये सीट है नॉर्थ मुंबई वाली वो हम लड़ेंगे ये बातचीत हो गई है सांगली वाली सीट है सांगली वाली सीट के बारे में ठीक है कांग्रेस पार्टी के मन में कोई दर्द हो सकता है इसी प्रकार का दर्द हमें रामटेक और कोल्हापुर के सीट के बारे में है सीटिंग है हमारी माँ आघाड़ी में इस प्रकार की बातचीत और चर्चा और सीट के अदला बदल हो जाती है आप सभी को लगता है कि अड़तालीस सीटें हमको लड़नी चाहिए तो लड़ लीजिए डेमोक्रेसी है लोकतंत्र है हमको लड़ना चाहिए हम सांगली लड़ेंगे मैं जरूर ये मानता हूँ कि सांगली में कांग्रेस पार्टी का केडर है हमारा भी है कोल्हापुर में भी हमारा था रामटेक में हमारा था अब एक केडर महाविकास आगाड़ी के साथ अगर आता है तो सांगली वाली सीट महाविकास आगाड़ी को हम दे सकते हैं ना शिवसेना हो एन हो या कांग्रेस हो ये महाविकास आगाड़ी हो सर उ नाना पटोले यांनी आत्ताच कोल्हापूरला असं म्हटलेलं आहे की सांगली आणि भिवंडीची जागा ये ल, जारी में आनी के उपसे ही आमच्याकडे होती तरी देखील शिवसेने जाहीर केल्यामुळे आम्ही बैठकीला उपस्थित राहणार नाही आणि